हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक्यूप्रेशर से, ठीक है, उसमें जो मैं ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ वो है कोल्ड कफ और थ्रोट इन्फेक्शन। यानी जो नज़ला, खांसी, ज़ुकाम और साथ में आपके जो थ्रोट होता है, गला, उसमें इन्फेक्शन आ जा रहा है और फिर फीवर पकड़ ले रहा है। ठीक है, अब क्या होता है, ये जो मौसम है, जैसे बरसात के बाद ठंड है मौसम में, अब ये क्या होता है, जैसे जो वेदर चेंज होता है रेनी सीज़न से विंटर सीज़न के बीच में, अब जब रेनी सीज़न में बारिश ज़रूरत से ज़्यादा हुई होती है तो हर जगह नमी, ह्यूमिडिटी की वजह से जब अगर वो कहीं पे नमी सूखी नहीं होती है ना, तो वो क्या होता है, एक टाइम बाद वो इन्फेक्शन का काम करने लगती है, जो इससे वैसे इन्फेक्शन बनने लगता है। जिनकी इम्यूनिटी लो होती है तो उनको इन्फेक्शन ईजीली कैच कर जाता है। ठीक है, अब ये इन्फेक्शन जब कैच कर जाता है, अब इन्फेक्शन कैच कैसे करता है, सांस के ज़रिए लंग्स में पहुंच जाता है, पानी के ज़रिए, अगर आपको पता नहीं चलता, या फिर आपने खाना खाया है जिसकी वजह से आपको पता नहीं चला कि वो खाना इन्फेक्टेड था, ये जो बाहर का खाना है या शायद घर का खाना हो, अगर उसमें बैक्टीरिया डेवलप हो गए हैं तो इन्फेक्शन हो गया होगा। इन्फेक्शन होने की वजह से आपके क्या होता है, बॉडी के अंदर एंटर कर जाता है। एंटर करने की वजह से क्या होगा, आपको कोल्ड कफ और थ्रोट इन्फेक्शन होने लगता है। अब हर जगह वायरल फीवर चल रहा है इस टाइम में, और साथ में डेंगू। अब इसकी वजह से कोल्ड कफ भी हो रहा है और थ्रोट इन्फेक्शन भी हो रहा है। अब जैसे अगर कुछ बच्चे क्लास में बैठे हैं तो एक दूसरे से, तीसरे से, इस तरह से पूरे रूम में हो जाता है, तो एक दूसरे से कैच करने लगता है। या फैमिली में किसी एक को हुआ है तो फिर क्या होता है, धीरे धीरे फैमिली में जितने लोग होते हैं वो एक एक करके या कभी कभी सभी लोगों को एक साथ कैच कर जाता है। अब ऐसे में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। डॉक्टर से तो चलो ठीक है, कंसल्ट कर लेते हैं, साथ में वो चाहते हैं कि वो नेज़ल कैविटी भी उनकी कंजेशन हो जाती है, यानी नाक के जो एरिया होता है वो ब्लॉक होने लगता है, सांस लेने में परेशानी होती है और नाक बहरी होती है। चाहे पतला वाला हो या गाढ़ा वाला हो, मतलब जो म्यूकस होता है, जो फ्लैगम होता है, जो बलगम होता है कि गाढ़ा निकल रहा है या पतला निकल रहा है, तो क्या होता है, हर कोई परेशान होता है, क्या करें। अब स्टीम भी ले रहे हैं, नहीं फ़र्क आ रहा है, काढ़ा भी पी रहे हैं तब भी फ़र्क नहीं आ रहा है, एंटीबायोटिक खा रहे हैं नहीं फ़र्क आ रहा है थ्रोट के लिए। और फिर क्या होता है, वो जो विक्स होती है, विक्स चूसने वाली, वो ले रहे हैं तब भी नहीं ठीक हो रहा है। अब क्या हो रहा है कि बॉडी की इम्यूनिटी अगर आपकी डाउन है तो ये सब चीज़ें भी बॉडी पे जल्दी से इफ़ेक्ट नहीं कर पाती है। अब लंग्स, अगर आपके लंग्स तक पहुँच गया है तो सांस लेना मुश्किल हो रहा है और उसमें फ्लैगम यानी जो बलगम होता है वो जम जा रहा है, फिर सांस लेना और मुश्किल होता है, फिर लेटना मुश्किल होता है कि सीधे लेट नहीं पाते करवट की वजह से। कभी कभी क्या होता है, ऐसे बैठ जाते हैं, रातों को जागने लगते हैं। तो अभी थ्रोट इन्फेक्शन में दर्द इतना तगड़ा होता है टॉन्सिल एरिया में कि उनको पता नहीं चलता है कि क्या करें। अब थ्रोट इन्फेक्शन में इन्फेक्शन है, वायरल इन्फेक्शन है या बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, दो चीज़ें होती है। अब अगर वायरल इन्फेक्शन होगा तो आपका टॉन्सिल तो स्वेलिंग आएगी, मगर उसमें वाइट स्पॉट नहीं होते हैं। बैक्टीरियल इन्फेक्शन में जो टॉन्सिल होते हैं उसके ऊपर वाइट स्पॉट आ रहे होते हैं। अब क्या होता है, स्वेलिंग तो आती है, और मगर जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है उसमें क्या होता है, पूरे गले में स्वेलिंग आती है, जीभ भी आपकी ग्रे सी होने लगती है, और टॉन्सिल में भी स्वेलिंग आती है। जो मुंह का एरिया होता है अंदर का, थ्रोट का, वो भी स्वेलिंग कर जाता है, फिर निगलने में मुश्किल हो जाता है। फिर गर्म पानी बार बार पी रहे होते हैं और नहीं चाहते हुए भी गर्म पानी पीना पड़ता है, ये ज़रूरत से ज़्यादा चाय पीते रहते हैं तो तब भी रिलीफ नहीं मिल पाता है, और वो गरारे भी कर रहे होते हैं। अब क्या होता है, ये सब चीज़ें नहीं रिलीफ दे पा रही है तो उसके बाद आप क्या कर लीजिए, वो तो आप एक लेते रहिए, साथ में कर लीजिए एक्यूप्रेशर का ट्रीटमेंट, जिससे क्या होगा, आपको जल्दी रिकवरी मिल जाएगी, क्योंकि इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बना लेंगे, इन्फेक्शन को ख़त्म कर देंगे तो आपकी जो ये प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। अब इसको ट्रीटमेंट करने के लिए ज़रूरत होगी डॉक्टर टेप की, पेपर टेप की, किसी मेडिकल या सर्जिकल की शॉप से ले लीजिएगा। 1/2 इंच का टेप है, स्किन फ्रेंडली टेप है, कोई और सा टेप नहीं यूज़ करेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। जिन्होंने कोर्स कराया उन्हें पता है कि इसमें यूज़ होती है बियॉल मैग्नेट, जो एक तरफ से येलो होती है और एक तरफ से वाइट होती है, टोन हीटर का काम करती है, प्लस माइनस एनर्जी होती है, नॉर्थ पोल साउथ पोल। ये बियॉल मैग्नेट ह्यूमन बॉडी के एक्यूप्रेशर पॉइंट को स्टिमुलेट करने के लिए, बैलेंस करने के लिए बनाई गई है, कोई और से मैग्नेट नहीं यूज़ होती है। स्पेशली जो बनाई गई है ह्यूमन बॉडी के एक्यूप्रेशर पॉइंट के लिए ही बनाई गई है, क्योंकि इसमें पावर जो दी गई है उसी पॉइंटों के अकॉर्डिंग दी गई है। ठीक है, तो जो आम मैग्नेट होती है उसको नहीं यूज़ करा जाता है, और जो ये मैग्नेट होती है ये इसीलिए बनाई गई है।
अब जो मैं पॉइंट बताने जा रही हूँ TCM के बताने जा रही हूँ, ठीक है। वैसे तो इसमें आयुर्वेदिक का भी पॉइंट का काम कर जाते हैं, मगर जिनको आयुर्वेदिक की नॉलेज है वो लोग तो लगा ले देंगे। अब TCM का क्या होता है, वो चार्ट ऑनलाइन मिल जाता है, तो इसलिए थोड़ा ईजी हो जाता है उसको उससे मिला के लगा लेना, ठीक है। तो वो लोग तो देख के लगा लेंगे। अब जिनको आयुर्वेदिक की नॉलेज ही नहीं है तो वो लोग इस बारे में नहीं लगा पाएंगे, क्योंकि उसमें वर्टिकल मेरिडियन, हॉरिजॉन्टल मेरिडियन, स्पाइरल मेरिडियन, वो सारी मेरिडियन चलती है, तो उसके अकॉर्डिंग देखना पड़ता है। अभी जो मैं पॉइंट बताने जा रही हूँ कि आप TCM के अकॉर्डिंग बताने जा रही हूँ, और इन पॉइंट पर लगेगा ब्योल मैग्नेट, ध्यान रखिएगा। और TCM के पॉइंट पे जिनको नॉलेज है वो तो ठीक है, बाकी लोग लोकेशन देख करके पॉइंट लगा लीजिएगा और कलर नहीं लगाइएगा। जिनको कलर की नॉलेज है वही लोग कलर लगाइएगा, क्योंकि हर पॉइंट का हर कंडीशन के अकॉर्डिंग अलग अलग पॉइंट पे अलग अलग कलर लगाया जाता है, ठीक है। देखिए लोकेशन समझ लीजिए, ये हमारी इंडेक्स फिंगर है। इंडेक्स फिंगर में थंब की तरफ जो मेरिडियन चलती है वो लंग्स की मेरिडियन चलती है। तो पहला पॉइंट हमारे अपर जॉइंट पे पॉइंट आ जाता है लंग्स का 9, फिर एक छोड़ेंगे नीचे मिडिल जॉइंट की तरफ बढ़ेंगे तो लंग्स का 7, तो लंग्स का 7 और 9 2 पॉइंट हो गए। फिर देखिए रिंग फिंगर मिडिल फिंगर सीधी एक लाइन रिस्ट के मिड तक चलती है। तो देखिए यहाँ पे जो पॉइंट हथेली में इस जगह पे आ जाता है कंसप्शनल वेसल का 6 आ जाता है, CV6, ठीक है। फिर देखिए हमारे मिडिल फिंगर में इंडेक्स फिंगर की तरफ जो मेरिडियन बैक साइड चल रही होती है वो स्टमक की चल रही होती है। तो देखिए अपर जॉइंट्स से थोड़ा सा मिडिल जॉइंट से थोड़ा सा अपर जॉइंट की तरफ मूव करेंगे जैसी, तो पॉइंट हो जाता है स्टमक का 36 इंडेक्स फिंगर की तरफ। अब देखिए ये जो 2 पॉइंट हमारे थंब के जो लोअर जॉइंट है, इसमें मिड में जो बोन होती है, गड्ढा सा होता है, यहाँ से सीधी रिस्ट तक चलते हैं। तो यहाँ पे जो आपके पॉइंट आ जाएगा, यहाँ पे आ जाता है गवर्निंग वेसल का 12, और इसके बराबर में जो मेरिडियन चलती है ये यूरिनरी ब्लडर की चलती है, तो ये आ जाएगा UB का 13, ठीक है। UB 13 और गवर्निंग वेसल का 12। अब ये सब पॉइंटों को इस कंडीशन के अकॉर्डिंग कि कफ कोल्ड भी हो रहा है, नज़ल कंजेशन भी हो रहा है और थ्रोट इन्फेक्शन भी हो रहा है, तो इन सब पॉइंटों को करा जाएगा टोन। देखिए टोन करने का तरीका है कि ब्योल मैग्नेट पेपर टेप में से वाइट विजिबल होना चाहिए और जो स्किन पर टच होगा वो येलो टच होगा। तो मैं आपको एक पॉइंट अप्लाई करके दिखा दे रही हूँ। जहाँ पे 2 पॉइंट एक साथ है तो आप इसी तरह से 1/2 इंची वाला जो टेप लेंगे तो उसमें 2 पॉइंट के हिसाब से एक टेप पे भी लगा सकते हैं, नहीं तो टेप के ओवरलैपिंग भी हो जाए तो सब जब भी चलता है, ठीक है। तो आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा जैसा इजी पड़ रहा है। तो देखिए ये मैंने आपको 2 पॉइंट इंडेक्स फिंगर के एक साथ दिखा रही हूँ। तो 2 मैग्नेट लगा लिए, बीच में हल्का सा गैप रहेगा, तो ये हमारे पॉइंट कवर कर गया इंडेक्स फिंगर का। इस तरह से एक एक मैग्नेट एक एक पॉइंट पर लगाते जाइए, दोनों हाथों में लगा लीजिए और देखिए इससे बहुत अच्छी रिकवरी आती है। इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने का काम करेगा, इन्फेक्शन को ख़त्म करने का कोशिश करेगा, लंग्स को प्रॉपर फंक्शनिंग लेकर आएगा, ठीक है। दोनों हाथों पे करिएगा, 10 से 12 घंटे रखिएगा, इन पॉइंटों को करा जाएगा टोन। देखिए वाइट विजिबल दिख रहा है आपको मैग्नेट, इस तरह से वाइट विजिबल रहना चाहिए टेप में से। अब आपने ये पॉइंट लगा दिए हैं तो जल्दी से जल्दी आपका ठीक रिकवरी हो जाएगी। और अगर फीवर आ रहा है तो फीवर के पॉइंट अलग होंगे, मैंने फीवर के नहीं बताए हैं, ठीक है। इस बात का ध्यान रखिएगा। फीवर कौन सा टाइप का है पहले देखा जाएगा कि वायरल है, कहीं ऐसा थोड़ी डेंगू है, टाइफाइड है, प्लेटलेट्स डाउन है, तो ये सब चीज़ें देखी जाती है। इसलिए फीवर का पॉइंट मैंने अभी इसमें नहीं बताया। इसमें मैंने आपको बता दिया कि थ्रोट इन्फेक्शन और कफ एंड कोल्ड के बारे में। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, ताकि लोगों को पता चल जाए आयुर्वेद के पीछे से सभी तरह की डिजीज़ को ट्रीट कर देते हैं, क्योर कर देते हैं, कंट्रोल कर देते हैं, रूट कॉज को ठीक कर देते हैं। फ्यूचर में दोबारा प्रॉब्लम नहीं आती, बस लाइफ स्टाइल को ठीक रखना होता है। बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगा। लाइक करना ना भूलिएगा। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए थैंक यू वेरी मच, सी यू नेक्स्ट टाइम।